गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज दिन की शुरुआत बहुत ही अच्छे मौसम के साथ होती है। सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक करते करते छत पे मैं टहलने के लिए निकल गया। उसके बाद गुरुद्वारा साहब जाने के लिए तैयार हो गए। गुरुद्वारा साहब में दर्शन करने के बाद वहाँ से दर्शन करके अमरजीत सिंह को छोड़ने के लिए स्कूल की तरफ निकल पड़े। स्कूल में बाय बाय करने के बाद मम्मी कहते कि थोड़ा दूध वगैरह उबालना है, कुछ वो उबाल दो। के बाद दुकान पे चले जाते हैं। दुकान पे जाने के बाद अपने काम के लिए मैं निकल चलता हूँ अपनी बाइक को लेके। तो रास्ते का मौसम भी बहुत ही अच्छा था। लैंडस्लाइड्स कुछ कुछ जगह पे हुई थी। पहाड़ों का नज़ारा बहुत ही बढ़िया नज़र आ रहा था। आज ड्राई मौसम था पूरा। मौसम का पूरा आनंद लेते हुए रास्ते में कुछ वानर सेना को केले भी खिला दिए। जाते जाते मैंने कहा चलो थोड़ा पुण्य का काम भी कर लेते हैं। इनको वानर खुश हो गए ये सारे, और देखिए ये कैसे डरा रहा है, बहुत ही मज़े के साथ। रास्ते में एक दुर्घटना भी देखी हमने हुई थी। कोई ट्रक एक चला गया है नीचे गहरी खाई में। ये है कि कोई किसी को ज़ख्मी नहीं हुए कोई। हाँ, उसके बाद बच्चों ने फ़ोन